मदीना जो मेरे प्यारे नबी का घर है, वो मदीना जिसे हम रश के हरम कहते हैं, वो मदीना जहाँ महबूब खुदा रहते हैं। अर्श से जिस जगह रहमत के पयाम आते हैं, आसमानों से दुरूद और सलाम आते हैं। वो मदीना जहाँ जिब्रील अदब से आए, और जब आए तो पैगाम खुदा भी लाए। हर घड़ी नूर की बरसात भी होती है जहाँ,